तो जयपुर से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताने जा रहे हैं, जहां गहलोत सरकार का बड़ा एक्शन। पेपर लीक के मामले में मास्टरमाइंड की ढही लंका, कुछ ही मिनटों में 5 मंजिल की इमारत हुई ध्वस्त। सीनियर टीचर भर्ती परीक्षा में पेपर लीक के मामले में शामिल लोगों के जयपुर स्थित अधिगमन कोचिंग इंस्टीट्यूट पर आज जेडीए ने एक्शन लिया। कोचिंग की बिल्डिंग पर बुलडोजर चलाया। दरअसल इंस्टीट्यूट कॉर्नर के प्लांट पर सर्विस लेन की रोड पर कब्जा करके बनाया गया। इसके 3 कमरे और अन्य निर्माण को आज जेडीए ने जेसीबी और पॉकलेन मशीनों से तोड़ना शुरू कर दिया।